Excellence for Green Energy and Sensor Systems, IIEST Shippur, would now speak on the DST IIEST Solar PV Hub. Professor Shaha, please. Well, it is my proud privilege to welcome Mananiya Shiksha Mantri Ramesh Pokhriyal Ji, respected DST Secretary Professor Ashutosh Sharma, our Honorable Chairman Dr. Atrey, our beloved director, Dr. Parthasarathy Chakravarti, and also Mr. Ganesh Choudhury, main director of Vikram Solar, to be present in this inaugural ceremony of this DST IST Solar PV Hub at IST Shippur. Well, this hub is an unique facility created within IST campus to facilitate the Making India program of our Honorable Prime Minister in the field of solar energy. In view of the pandemic situation, you could not come in person to visit the facility. We therefore arranged a virtual tour and the visual display of the facilities created inside this hub. Here goes the display. DST IST Solar PV Hub, only one of its kind in India, has been established through generous R&D grants from the Department of Science and Technology, Government of India, and the excellent infrastructure support by IIEST, an institution of national importance. The objective of this hub is to create a state-of-the-art facility for fabrication, characterization, and testing of solar cells and modules and also solar PV systems, which may be utilized by the industries, the research institutes, and the academia. A number of industries and research organizations in eastern and northeastern region engaged in solar energy activities are likely to be greatly benefited through direct interaction with this DST IST Solar Hub for getting indigenous know-how and training for the fabrication, characterization, and testing of solar cells and solar PV modules and systems, as no such facility is available elsewhere in this region. The rapid development of solar cell and module science technology towards achieving high efficiency and reduced cost demands intensive indigenous research and development in tune with the needs of Indian industries to build a solid foundation for Making India mission in the field of solar photovoltaics. DST IST Solar PV Hub has been created with this objective in mind. Presently, the major areas of R&D thrust in this hub are development of high efficiency PERC and TOPCon solar cells, mitigation of intrinsic and extrinsic
PV module degradation, including dust-induced degradation of performance. Training of highly skilled manpower for solar cell and modules, manufacturing industries, and R&D institutions in India. This is microwave PECVD to deposit the silicon nitride as a passivation layer. Also, we are using PECVD to deposit passivation layer as a silicon nitride and also amorphous silicon, which help to improve the efficiency of the solar cell. Already, a number of Indian industries, both in the public sector and also in the private sector, have signed memorandum of understanding with this hub, and also a number of educational institutes and research institutes have also signed MOU with our hub. It is expected that the students, the researchers, and the engineers of these institutes and industries will take advantage of the facilities created in this hub for enhancing the quality and the performance of their products like solar cells and modules and solar PV systems. As we know that our target is to gradually change the fossil fuel energy scenario to the solar energy and renewable energy scenario as early as possible. This hub will play, expected to play, an important role towards this transition. Professor Partho Sharathi Chakraborty, Director, IIST Shipboard. Professor Chakraborty is now requested to deliver the welcome address. Very good evening. Namaskar. It is an honor and privilege for me to welcome our Honorable Education Minister, Sri Ramesh Pokhriyal Nishank Ji, for the inauguration of DST IIST Solar PV Hub at IIST Shippur in the online mode. I take this opportunity to welcome formerly Professor Ashutosh Sharma, Secretary DST, and Professor Vasudev K. Athre, Chairperson BOG IIST Shippur. I also extend a cordial welcome to all the delegates and dignitaries who have connected with us today to watch this spectacular event. Ladies and gentlemen, DST IIST Solar PV Hub is a joint initiative by the Department of Science and Technology, Government of India, and IIST Shippur. It is a unique facility for the whole country for the development of industry standard single crystal silicon solar cell with improved efficiency. Its broad objective is to create a state-of-the-art facility for fabrication, characterization, and testing of solar cells and modules and solar PV systems. We expect the hub to help the local and the national solar cell and module manufacturing industries to modernize and upgrade their solar energy devices and systems. It will also support the research and educational institutes for their R&D work and skill development in solar energy photovoltaics. We must thank DST Government of India for selecting IIST as its partner to successfully implement the high-end research activities and create highly trained professionals in the National Solar Energy Mission. On our part, we have provided necessary infrastructural support, including highly skilled manpower, for the installation, operation, and maintenance of all sophisticated equipment and laboratory facilities needed for smooth running of the hub. We firmly believe that DST IIST Solar Hub will continue to act as significant player in the region for inevitable transition from the fossil fuel energy scenario
to near future solar energy scenario. I would urge the Department of Science and Technology to consider giving this solar hub the status of a permanent center for solar photovoltaics after the completion of the current project. I take this opportunity to congratulate all the researchers and scientists associated with this hub. मैं IIST शिवपुर के परिवार के ओर से हमारे माननीय शिक्षा मंत्री श्री रमेश पोखरियाल निशंक जी को आभार प्रकट करता हूँ क्योंकि उन्होंने अपने कीमती समय से वक्त निकाल के हमारा DST IIST सोलर PV हब को उद्घाटन करने का सहमति प्रदान कर हमें गौरवान्वित किया। मैं माननीय मंत्री जी से आग्रह करूंगा कि इस सदियों पुरानी और अनोखा संस्थान को अपने मंत्रालय से आर्थिक सहायता देकर इसे आगे बढ़ाने के लिए हमें मदद करें। इस समय हमारा संस्थान NIRF रैंकिंग 2020 के हिसाब से तकनीकी संस्थान में 21वां स्थान पर और आर्किटेक्चर में 6वां स्थान पर है। हमारे संस्थान सन 1856 में अपना यात्रा प्रारंभ किया। सन 2014 में इस संस्थान को केंद्रीय संस्थान का दर्जा मिला। हमारे देश में कई सारे IIT, NIT, ISER, IIIT है पर अभी तक पूरे देश में एक ही संस्थान IIST के नाम से जाना जाता है। हम ये बात स्वीकार करते हैं कि हमारे माननीय मंत्री जी हमेशा बंगाल के इस संस्थान के ओर विशेष ध्यान दिया है जिसके चलते हमारे दो निर्माण कार्य 1000 सीटेड बॉयज हॉस्टल और लेक्चर थिएटर कॉम्प्लेक्स प्रारंभ करने के लिए तैयार है। मंत्रालय के हरी झंडी मिलने के उपरांत इस निर्माण कार्य शुरू किया जाएगा। माननीय मंत्री जी से हमारा निवेदन है कि इस निर्माण कार्य की अनुमति प्रदान कर जल्दी इसका शिलान्यास करके हमें गौरवान्वित करें। अंत में फिर एक बार माननीय मंत्री जी का शुक्रिया अदा करने के साथ साथ इस संस्थान को विशेष आर्थिक मदद देने का गुजारिश करता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद। नमस्कार। Thank you very much, Professor Chakraborty. We now have the address by Padma Vibhushan, Dr. Vasudev K. Atre, esteemed chairperson, Board of Governors, IIST Shipboard. Sir, you are requested to deliver your address. Dr. Atre, you are requested to deliver your address. Hello, can you hear me? Yes. Sorry, my audio was blocked so far. Okay. Yeah. Okay. Hello, can you hear me? Yes, sir. We can hear you. Yeah. Okay. It's certainly be a pleasure to be here on this occasion of this, you know, important inauguration of the hub by the Minister of Education. My hearty congratulations and greetings to all those people who have been involved in the DST IIST hub.
The tremendous requirement of energy clearly indicates that we can only be saved by the sun. At present, though the solar energy generation in the world is only of the order of 2%, India does much better, about 3 to 3.2%. But we still have a long way to go. We must do research in material and processes that will increase the efficiency of the solar for our itself to beyond 20% and so on. Also, there is another problem which we should realize. So, solar energy is not an energy on demand. You have to store it. So, I think we must also plan for bulk energy storage elements, looking at various kinds of batteries, including flow batteries. And I hope we can mount a program simultaneously when you, as you generate solar energy, you also generate methods of storing solar energy. I don't want to take too much time. And I once again congratulate, and it's a pleasure to be with IIEST on this occasion. Thank you. Thank you very much, sir. Shri Gyanesh Chaudhary of Vikram Solar and Professor Ashutosh Sharma, Secretary DST, were scheduled to be present in this occasion, but due to some preoccupations, they are unable to do so. अब हम उस क्षण पर पहुंचे हैं जिसकी हम अधिक आग्रह से प्रतीक्षा कर रहे थे। माननीय शिक्षा मंत्री श्री रमेश पोखरियाल निशंक जी द्वारा डीएसटी आईआईईएसटी सोलर फोटोवोल्टेक हब और वेबसाइट का उद्घाटन। माननीय शिक्षा मंत्री श्री रमेश पोखरियाल निशंक जी एक कुशल राजनीतिज्ञ होने के साथ साथ साहित्य और संस्कृति के भी विशेषज्ञ हैं। उन्होंने 75 से भी अधिक पुस्तकें लिख चुके हैं जिनमें काव्य संग्रह एवं कथा संग्रह शामिल हैं और उनमें से बहुत सी रचनाओं का देश विदेश के विभिन्न भाषाओं में अनुवाद हो चुका है। एक ऐसे व्यक्तित्व की उपस्थिति से हम अति सम्मानित हुए हैं। अब माननीय मंत्री जी से अनुरोध है कि वे ऑनलाइन माध्यम से बटन दबाकर जीएसटी आईआईईएसटी सोलार फोटोवोल्टेक हब का उद्घाटन करें। मंत्री जी से अनुरोध है कि वे आप डीएसटी आईआईएसटी सोलर पीवी हब के इस उद्घाटन कार्यक्रम के अवसर पर सम्मिलित भारत सरकार के सचिव विज्ञान और प्रौद्योगिकी आशुतोष शर्मा जी, अध्यक्ष बोर्ड ऑफ गवर्नर डॉक्टर वासुदेव के आत्रे जी, संस्थान के निदेशक डॉक्टर पार्थ सारथी चक्रवर्ती जी, प्रबंध निदेशक विक्रम सोलर लिमिटेड विक्रम समूह भारत ज्ञानेश चौधरी जी, डॉक्टर विमान बंदोपाध्याय कुल सचिव और प्रोफेसर हिरमण्य शाह जी, शासन से जुटे हमारे साथ डीजी मदन मोहन जी, सभी डीन विभागाध्यक्ष फैकल्टी छात्र छात्राओं और सभी पारिवारिक जन और देश और दुनिया से जुड़े आपके पूर्व छात्र फैकल्टी और अन्य उपस्थित बीओजी के सदस्यगण, मैं इस अवसर पर जबकि आप एक बहुत महत्वपूर्ण काम को आज यहाँ पर कर रहे हैं मैं आपको बहुत बधाई देना चाहता हूँ। मैं शुभकामना देने के लिए आपके बीच आया हूँ। मुझे छात्रों को भी और फैकल्टी को भी विशेष करके इस अवसर पर बहुत बधाई देनी है। भारतीय अभियांत्रिकी विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी आईएसटी और शिवपुर आज का नहीं बल्कि ये सबसे पुराने संस्थानों में से दूसरे नंबर का संस्थान होगा। पहले दो संस्थानों में देश की आज़ादी के बाद यदि शीर्ष संस्थानों में
जो देखा गया और ये 1856 का संस्थान है, बहुत लंबी यात्रा ये संस्थान की है जो बंगाल इंजीनियरिंग कॉलेज के नाम से विख्यात था, और अपनी इतनी लंबी यात्रा पर इसने देश को बहुत सारे ऐसी प्रतिभाओं को दिया है जिन पर हम नाज कर सकते हैं। ये मुझे खुशी है इस बात की कि आज जिस सोलर हब का उद्घाटन के अवसर पर हम डिजिटलीकरण के रूप में एकत्रित हुए हैं, ये भारत सरकार के विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग का भी इसमें महत्वपूर्ण योगदान है, और सौर ऊर्जा जैसे हरित ऊर्जा और इको फ्रेंडली ऊर्जा के क्षेत्र में अनुसंधान विकास और प्रशिक्षण, इन तीनों के क्षेत्र में ये बहुत ही महत्वपूर्ण निर्माण कार्य को निश्चित पूरा करेगा। पूर्वी और उत्तर पूर्वी क्षेत्र में जो ऊर्जा की गतिविधियां हैं वो कई उद्योगों और अनुसंधान संगठनों को प्रत्यक्ष रूप में निश्चित मदद कर सकेंगे, और जो नई और व्यावहारिक तकनीकी में जो कुशलता प्राप्त प्रशिक्षण होना है जिसकी बार बार कमी कई बार महसूस होती है उसको निश्चित रूप में ये संस्थान पूर्ति कर सकेगा। और जैसे कि आप जानते ही हैं कि विश्व जलवायु परिवर्तन और ग्लोबल वार्मिंग जो वैश्विक तापमान है जैसे जो बहुत विकट परिस्थितियों का सामना पूरी दुनिया कर रही है, और ऐसे समय में उसको लगता है कि पर्यावरण और प्रकृति से जुड़ी चीज़ों के साथ जुड़ करके हम कैसे आगे बढ़ सकते हैं, और मुझे बहुत भरोसा है कि जो ये हब जो आपके द्वारा प्रस्तावित हुआ है, आज ये जो शिलान्यास हुआ है जिसका, इसके माध्यम से आप ऊर्जा संबंधित सभी जरूरतों को निश्चित पूरा करेंगे, और न केवल पूरा करेंगे बल्कि पर्यावरण की सुरक्षा और सतत विकास के लक्ष्यों की भी आपूर्ति इस दिशा में करेंगे जिसको लेकर के हमेशा यूनेस्को बड़ी चिंतित रहा है। ये जो तकनीकी है ये आत्मनिर्भर भारत को भी खड़ा करने में आपको सहयोग देगी, और जैसे कि आप सबको मालूम है कि हमारे देश के प्रधानमंत्री चाहते हैं कि वो जो 21वीं सदी का भारत हो स्वर्णिम भारत हो, और वो स्वर्णिम भारत आत्मनिर्भर भी हो, वो सुंदर भी हो, वो स्वच्छ भी हो, वो स्वस्थ भी हो, वो सशक्त भी हो, वो समृद्ध भी हो, और वो श्रेष्ठ भी हो। तो ये जो आत्मनिर्भर भारत, जो श्रेष्ठ भारत होगा, सशक्त भारत होगा, और जो 2024 तक जिसको $5 trillion की आर्थिकी के रूप में हिंदुस्तान को पूरे विश्व में एक जहां बड़ी शक्ति के रूप में उभारना है, वहीं अभी जो हम नई शिक्षा नीति को लेकर के आए हैं 2020 उसके माध्यम से ये तकनीकी के क्षेत्र में और विभिन्न ज्ञान विज्ञान अनुसंधान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में भारत को पूरे विश्व का एक ज्ञान का हब महाशक्ति बनाने की दिशा में हम आगे बढ़ते हैं। आपको मालूम होगा कि हमारे देश के प्रधानमंत्री जी ने पीछे के समय में यदि विश्व में लीडरशिप दी है तो उसमें एक लीडरशिप ये भी थी जहाँ उन्होंने पूरे आतंकवाद के खिलाफ पूरे विश्व को एक मंच पर खड़ा किया, वहीं उन्होंने पर्यावरणिक क्षेत्र में जो चिंता है, जो वैश्विक स्वरूप को बदलते हुए मौसम परिवर्तन की जो चिंताएं हैं उसमें भी सारे विश्व को एक करके सौर ऊर्जा के क्षेत्र में पूरे विश्व को एकत्रित करके भारत की लीडरशिप को आगे बढ़ाने का काम किया। और मैं आपको याद दिलाऊं कि जो अभी पीछे के समय में एशिया का सबसे बड़ा सोलर प्लांट जब शुरू किया था तभी मोदी जी ने कहा था कि ये जो देश है ये किसानों का और गरीब परिवारों का और आदिवासियों को जिस तरीके से सस्ती बिजली, साफ सुथरी बिजली और पर्यावरण प्रेम ऊर्जा की जिसकी जरूरत है आज न केवल देश को बल्कि पूरी दुनिया को, और जो हमारी संस्कृति भी रही है और वो संस्कृति हमारी सूर्य को हमने हमेशा अपनी संस्कृति में वंदन किया है, सूर्य की उसकी ऊर्जा को अपने अंदर समाहित करने की हमेशा बात की, उसका महत्व समझा है,
और उसको उपासना के योग्य भी समझा हमने, सूर्य को हमने पवित्र समझा, और उसकी जो ऊर्जा है उस ऊर्जा को, चाहे वो आध्यात्म की ऊर्जा है चाहे उसकी रोशनी की ऊर्जा है, वो कहीं ना कहीं जो ताप है वो हमारी शक्ति में कैसे करके समाहित होकर के एक नए प्रकाश के रूप में बाहर निकल सकता है। ये जो हमारा भारत की संस्कृति का भी जो चिंतन रहा है कि सूर्य देव की इस ऊर्जा को कैसे करके हम महसूस, ये जो विचार है, ये जो एक नया जो चिंतन है, उस चिंतन के आधार पर पूरी दुनिया को इस संकट से उबरने के लिए निश्चित रूप में इस सौर ऊर्जा की का केंद्र बनाने के और एक अभियान के तहत इसको आगे बढ़ाने का काम किया है। आपका संस्थान बहुत पुराना संस्थान है, वो निश्चित हमारे देश के प्रधानमंत्री के इन सपनों को साकार करेगा। उन्होंने 7 बातें उस दिन भी कही थी हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। उन्होंने कहा कि बिजली पर निश्चित रूप में आत्मनिर्भरता बढ़ रही है। उन्होंने कहा कि यदि देखा जाए तो सोलर एनर्जी में हम दुनिया के टॉप 5 में हैं, जिसमें अभी हमको नंबर 1 पर आना है। और आपका जो संस्थान है और जिस गति से और जिस लगन से आप आगे बढ़ेंगे, निश्चित रूप में जब हम दुनिया के टॉप 5 देशों में अभी पहुंचे हैं तो हमको नंबर 1 पर आना है, यह हमारा टारगेट है। मुझे लगता है कि जो LED बल्ब से 4.5 करोड़ टन कार्बन डाइऑक्साइड पर्यावरण में घुलने से अभी रुकी है, ये छोटी बात नहीं है। यदि इसका आंकलन करेंगे तो जो पर्यावरण के दुष्प्रभाव है, किस तरीके से इसको रोकने में सफलता पाई है, ये बहुत जरूरी है। और इसलिए भारत को तो इस पावर का निर्यात करना है भविष्य में। ये जो हमारी पावर है, ये जो हमारी शक्ति है, वो दुनिया को देनी है। हमारा देश 130 करोड़ लोगों का देश है, दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश मेरा भारत है। और इसलिए ये भविष्य में जब हम इस ऊर्जा का उत्पादन करेंगे तो हम विश्व के लिए एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म बनेंगे। और वैसे भी हमारे देश के प्रधानमंत्री बार बार कहते हैं, आखिर मेक इन इंडिया क्यों नहीं हो सकता, ये मेक इन चाइना मेक इन जापान क्यों होगा, मेक इन इंडिया हो, डिजिटल इंडिया, स्किल इंडिया, स्किल इंडिया और मेक इन इंडिया दोनों को जोड़ करके स्किल की कहां कमी रही है, हमारे पास कहां प्रतिभा की कमी रही है, और संघर्ष की भी कमी नहीं है, विजन की भी कमी नहीं है, मिशन की भी कमी नहीं है। और यदि हमारे विजन की भी कमी नहीं है, हमारे मिशन की भी कमी नहीं है, हमारी प्रतिभा की कमी नहीं है, हमें आइडिया देने की खोज की प्रवृत्ति की कमी नहीं है, फिर कहां कमी है। कमी को ही दूर करने के लिए आप जैसे संस्थानों को ताकत के साथ आगे आने की जरूरत है। और आप लंबे यात्रा से होकर के गुजर रहे हैं, आपके पास लंबा अनुभव है, बहुत बड़े धैर्य पूर्वक बड़े विजन के साथ आप आगे बढ़े हैं, इसलिए पूरे विश्व को जोड़ने की ताकत चाहिए आज हमको, इसकी जरूरत भी है। और जब हम घर से बाहर निकले तो किस तरीके से इस बात को सोचें और आगे बढ़ने के लिए कह सकते हैं, इसमें भी जरूरी है। हमारे प्रधानमंत्री जी ने एक जगह कहा कि हमारे पर्यावरण, हमारी हवा, हमारे पानी सब साफ बनाए रखने की दिशा में ये जो सौर ऊर्जा की नीति है ये सबसे ज्यादा सफल होगी। आप पानी स्वच्छ, यदि पानी गंदा है तो फिर जिंदगी बेकार है। यदि ये जो दूषित वायु है, यदि वो वायु दूषित है तो जिंदगी कहाँ सुरक्षित है। तो जब पानी और वायु दो महत्वपूर्ण है जिंदगी के लिए, पूरी दुनिया के मानवता के लिए, ये प्राणी मात्र के लिए, मनुष्य के लिए नहीं, यदि ये अच्छी हवा और शुद्ध पानी ये दो महत्वपूर्ण है तो ये तभी संभव हो सकता है जबकि हम सौर ऊर्जा, इस ऊर्जा के वैकल्पिक ऊर्जा की दिशा में सशक्त तरीके से आगे बढ़ सके। प्रधानमंत्री जी ने ये भी कहा था कि अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा जो सौर गठबंधन को सौर ऊर्जा के मामले में पूरी दुनिया में एकजुट करने का मकसद जो उन्होंने शुरू किया, उसके पीछे वन वर्ल्ड वन सन और वन ग्रिड की भावना थी। और यदि ये जो एक एक संसार एक, वैसे भी तो हमने तो वसुधैव कुटुंबकम की बात की है, हम तो एक और कह रहे अयम निजा परोवेति गणना लघु चेतसाम उदार चेतनाम तु वसुधैव कुटुंबकम, पूरी वसुधा को हमने कुटुंब माना है। और हम वो लोग हैं जिन्होंने कहा है कि माता भूमि पुत्रम पृथ्वी,
ये जो भूमि है माँ है और हम इस पृथ्वी के सब पुत्र पुत्रियां हैं। और यदि वसुधैव कुटुंबकम की बात की तो उस कुटुंब को संरक्षित रखने के लिए भी हमेशा से प्रार्थना की, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्, कि कोई धरती पर एक भी व्यक्ति दुखी नहीं रहना चाहिए, तब जाकर के मैं सुख का एहसास कर सकता हूँ। हम लोग केवल अपने सुख के लिए नहीं जिए हैं, हम लोग केवल अपनी सुविधाओं के लिए नहीं जिए, हम विश्व के कल्याण के लिए जिए हैं। यह हमारा विचार रहा है, हमें इसी विचार ने विश्वगुरु बनाया इस भारत को, और इसी विचार ने तक्षशिला नालंदा विक्रमशिला जैसे विश्वविद्यालय, जिन विश्वविद्यालयों में एतत् देश प्रसूत तस्य सका साधक ऋजर्मनः स्वं स्वं चरितं शिक्षरन् पृथ्व्यां सर्वमानव, जहाँ सारी दुनिया के लोग ज्ञान विज्ञान अनुसंधान और नवाचार को सीखने के लिए आए हैं, वो संस्थान हमारी धरती पर थे। और इसलिए मैं समझता हूँ अवसर आ गया जब हमको इन सारी चीजों को, अपने ज्ञान विज्ञान को नवाचार के साथ आगे, अपनी तकनीकी को नवाचार के साथ आगे बढ़ाने की जरूरत है। मुझे इस बात की खुशी है कि जो नई शिक्षा नीति हमारी अभी आई है, उस नई शिक्षा नीति के तहत हम लोग इन तमाम क्षेत्रों में बहुत तेजी से आगे बढ़ने की दिशा में आगे बढ़ेंगे। जहां हमने ज्ञान विज्ञान में और शोध और संस्थान में, मैं अभी देख रहा था कि आपने आपका जो इंजीनियरिंग कॉलेज है, सोलर डिपार्टमेंट आर्ट स्कूल, 250 फैकल्टी मेंबर्स और 4000 छात्रों के साथ अनुसंधान में आपने NIERF में पूरे भारत में 20वां स्थान प्राप्त किया, बहुत बड़ी बात है। क्योंकि मेरे देश के अंदर 1000 विश्वविद्यालय हैं, 45000 डिग्री कॉलेज हैं, 15 लाख से अधिक स्कूल है, 1,09,00,000 से अधिक अध्यापक हैं, और कुल जितनी अमेरिका की आबादी नहीं है उससे भी ज्यादा यहाँ छात्र छात्राएं 33 करोड़। ये है भारत का वैभव, और इसलिए उस प्रतिस्पर्धा में अपने को स्थान बनाए रखना ये छोटी बात नहीं है। और आप वास्तुकला में भी 6वें नंबर पर आए हैं, मुझे भरोसा है कि क्यूएस रैंकिंग और टाइम्स रैंकिंग के लिए आप तैयारी करेंगे, क्योंकि आपका संस्थान पुराना संस्थान है, मार्गदर्शक संस्थान है, और इसलिए भविष्य में हमारे जो टारगेट चाहिए वो क्यूएस रैंकिंग के लिए चाहिए, हमारा टारगेट चाहिए वो टाइम्स रैंकिंग के लिए चाहिए। मुझे भरोसा है यहाँ का डायरेक्टर, जितना मैं समझ पाता हूँ आपकी टीम भी अच्छी है और आपकी विजनरी टीम है, एक बार यदि टारगेट को निश्चित करेंगे तो निश्चित हम उस टारगेट को पा सकेंगे। और वैसे भी अभी हमने जो नई शिक्षा नीति के तहत जो बौद्धिक संपदा के क्षेत्र में, अभी मैं देख रहा था कि आपने करीब 60 के करीब पेटेंट फाइल किए हैं, और मेरी चिंता सिर्फ यही रही है कि जब मैं दुनिया के संस्थानों के साथ अपने IIT, NIT, IIIT, ISER, IIM ये जो राष्ट्रीय महत्व के संस्थान, मेरे केंद्रीय विश्वविद्यालय सहित इन सब का मैं आंकलन करता हूँ, तो मुझको एक ही दो जगह पर अपने को महसूस होता है कि नहीं, अभी शोध और अनुसंधान और पेटेंट में कहीं ना कहीं हमसे चूक हुई है। जो पीछे चूक हो गई उसको छोड़कर उस गड्ढे को भी पाटने की जरूरत है, बहुत तेजी से बढ़ने की जरूरत है। इसलिए नई शिक्षा नीति में हम नेशनल रिसर्च फाउंडेशन लाई है, प्रधानमंत्री जी के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार की अध्यक्षता में अब शोध और अनुसंधान का परिवेश बनाएंगे। आपको याद होगा एक समय था जब देश सीमाओं पर बहुत संकट से गुजर रहा था और देश के अंदर खाद्यान्न का संकट हुआ था, ऐसे वक्त में हमारे देश के प्रधानमंत्री होते थे लाल बहादुर शास्त्री जी, उन्होंने जय जवान जय किसान का नारा दिया था और पूरा देश खड़ा हो गया था और हमने दोनों संकटों पर मात किया था। उसके बाद जब अटल बिहारी वाजपेयी जी आए, वाजपेयी जी को महसूस हुआ कि नहीं, विज्ञान की जरूरत है, इस समय विज्ञान की जरूरत है, और उन्होंने जय विज्ञान का नारा दिया। और आपको याद होगा कि पूरी दुनिया में भारत को परमाणु परीक्षण करके पूरी दुनिया में भारत को महाशक्ति के रास्ते पर बहुत ताकत के साथ आगे बढ़ाया। और अब जब हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को लगा कि आप एक कदम और आगे जाकर के देश को विश्व के शिखर पर पहुंचाने की जरूरत है, तब उन्होंने कहा जय अनुसंधान का नारा दिया, और निश्चित रूप में जय अनुसंधान के साथ चाहे नेशनल रिसर्च फाउंडेशन की बात हो जिसमें बहुत तेजी से काम होगा, और ये तकनीकी की दृष्टि से आम आदमी कैसे उपयोग कर सके और तकनीकी दृष्टि से हम पूरी दुनिया कैसे छा सकते हैं, इसलिए
नेशनल एजुकेशन टेक्नोलॉजी फोरम का भी गठन कर रहे हैं ताकि दोनों चीजों समृद्ध और सशक्त तरीके से आगे बढ़ सके। और ऐसा नहीं है, अभी भी हम स्टार्स के साथ, स्पार्क के साथ दुनिया के 127 शीर्ष विश्वविद्यालयों के साथ पारस्परिक हम अनुसंधान कर रहे हैं, स्ट्राइड के साथ पारस्परिक अनुसंधान कर रहे हैं, हम इम्प्रिंट और इम्प्रेस और स्टार्स के साथ ये लगातार शोध और अनुसंधान कर रहे हैं, प्रधानमंत्री अद्वैता वृत्ति के साथ हम शोध और अनुसंधान कर रहे हैं। लेकिन इसको जुनून के साथ करना पड़ेगा, क्योंकि मुझे लगता है पीछे का समय हमारे पेटेंट में कमी रही है। मैं 15 साल पहले के भारत का, जो उस समय जो देश हमारे लगभग समान शोध अनुसंधान और पेटेंट में थे, वो उन्होंने छलांग मारी है। जब मैं अपने बगल वाले चीन का विश्लेषण करता हूँ तो 10 और 15 साल पहले वो लगभग पेटेंट की दिशा में लगभग हमारे साथ थे, और आज उसने इस सीमा तक छलांग मारी है कि हमको उसको पकड़ने के लिए बहुत तेजी से भागना पड़ेगा। मेरा भरोसा है कि मेरी फैकल्टी इस बात को महसूस करेगी, और मेरा जो संस्थान है वो शोध अनुसंधान और रिसर्च के माध्यम से पेटेंट करेगा, शोध लेखों को करेगा। और जो ये हमारी होड़ है, केवल होड़ लगी है पैकेज की, कितने का पैकेज मिल रहा है, ये होड़ पैकेज से हट करके पेटेंट की ओर जाए, उस दिन कायापलट हो जाएगी हिंदुस्तान की। हमने स्टडी इन इंडिया के तहत इस समय पूरी दुनिया के लोग भारत में आकर के सीखें, जानें, भारत को महसूस करें, पहचानें, और इसलिए आपको इस बात को लेकर के खुशी होगी कि जहां आज दुनिया के जो आसियान देशों के 1000 से भी अधिक छात्र हमारे IITs में अनुसंधान के लिए यहां पर आ रहे हैं, जबकि स्टडी इन इंडिया के तहत 50,000 छात्रों ने अभी रजिस्ट्रेशन किया है। और स्टे इन इंडिया के तहत हम स्टडी इन इंडिया को पूरी दुनिया में ब्रांड बनाना चाहते हैं, और स्टे इन इंडिया के साथ हम चाहते हैं कि जो छात्र हमारे बाहर जा रहे हैं, होड़ लगी हुई है लोगों को, बच्चा विदेश में पढ़ना, क्यों बच्चा विदेश में पढ़ना चाहिए? क्या मेरी धरती पर अच्छे संस्थान नहीं है? क्या कोई कमी है? नहीं, कोई कमी नहीं है। हम लोगों ने अपने को पता नहीं क्यों कम आंका हुआ है। यदि हमारे संस्थानों में कोई कमी होती तो दुनिया में चाहे वो गूगल हो, चाहे माइक्रोसॉफ्ट जैसी जो विशेष कंपनियां, श्रेष्ठ कंपनियां है, उसका यदि CEO है तो वो हमारी धरती से पढ़ने वाला छात्र आज भी दुनिया को लीडरशिप दे रहा है। और मैंने तो जितने IIT और आपके संस्थान है सबके पूर्व छात्रों की एक सूची बनाई। मैं आपसे भी अनुरोध करूंगा डायरेक्टर, क्या सूची बनाइए, अपने पूर्व छात्रों की सूची बनाइए, कहाँ कहाँ ये छात्र, उन सारे छात्रों को आमंत्रित करिए। जब मैं देखता हूँ कि मेरे पूर्व छात्र पूरी दुनिया में फैले हुए हैं, कौन देश ऐसा है जहां वो लीडरशिप नहीं दे रहा है? इसका मतलब ये है कि हमारी धरती पर बहुत महत्वपूर्ण प्रतिभाएं हैं, हम उनको प्रवेश देना है, हमको बस सिर्फ इतना ही करना है। इसलिए स्टे इन इंडिया के तहत जो लगभग 8 लाख छात्र आज विदेशों में पढ़ रहा है, 8 लाख छात्र हिंदुस्तान का विदेशों में, लगभग 1.5 लाख करोड़ रुपया प्रति वर्ष का हिंदुस्तान से बाहर जाता है, मेरे देश का पैसा भी और मेरे देश की प्रतिभा भी, ये दोनों हमारे काम नहीं आते। आखिर क्यों, कौन सी कमी है, उस कमी को काटेंगे हम। और इसलिए स्टे इन इंडिया के तहत हमने छात्रों से कहा, अब नई शिक्षा नीति के तहत दुनिया के टॉप 100 यूनिवर्सिटीज को हम हिंदुस्तान के अंदर आमंत्रित कर रहे हैं, आइए आप हमारे साथ आइए, हम भी अपने यूनिवर्सिटीज को दुनिया में भेज रहे हैं, जाओ आप पूरी दुनिया को पढ़ाओ। जहां हम ज्ञान में अपने यहाँ आमंत्रित किया, वहां ज्ञान प्लस में अब हम हमारी भी हमारी योद्धा हैं, जो अध्यापक हैं, उन्हें विजन और मिशन की कमी नहीं है, और इसीलिए उनको और ताकतवर बनाने के लिए विभिन्न क्षेत्रों में जो प्रशिक्षण है और जो समय समय पर जो अनुसंधान के साथ उनको आगे बढ़ाना है। निश्चित मेरा भरोसा है कि एक दिन पूरी दुनिया में हमारी ये फैकल्टी जाएगी और वहां दुनिया को भी पढ़ाएगी। लेकिन हम इस गैप को भरना चाहते हैं, हमारा बच्चा बाहर नहीं जाना चाहिए, उसको भरोसा होना चाहिए हम पर भरोसा होना चाहिए। नहीं, मैं अपने विजन को, यदि ये आत्मनिर्भर भारत है, यदि मेक इन इंडिया है, आखिर यहाँ क्यों नहीं हो सकता मेक इन इंडिया पूरी दुनिया में क्यों नहीं छा सकता है? जरूरत है वातावरण बनाने की। ये आत्मनिर्भर भारत खड़ा होगा, पूरी दुनिया को बताएगा। आज भी दुनिया में हमारे छात्र उन देशों की प्रगति में अपना आमूल चूल योगदान दे रहे हैं, और इसलिए इस समय वातावरण की जरूरत है
कि किस तरीके से इसको बढ़ाया जाए। मुझे इस बात की भी खुशी है कि आपने बहुत सारे विशेषज्ञ संस्थाओं के साथ समझौते किए हैं, पारस्परिक एक दूसरे के साथ साझा किया है। मैं ये देख रहा था कि आपने वर्ल्ड बैंक, वन एवं पर्यावरण मंत्रालय, विज्ञान प्रौद्योगिकी, UGC, आयुष मंत्रालय, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रिसर्च अकेडमी, मीडिया लैब एशिया के साथ बहुत सारे सर्वेस, माइनिंग इत्यादि बहुत सारे पर्यावरणिक आर्थिकी ये संस्थाओं के साथ आपने पारस्परिक को समझौता करके मिल करके विभिन्न क्षेत्रों में मिल करके आप कुछ अनुसंधान कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, मुझे बहुत खुशी है। ये इसकी जरूरत थी, इसी की जरूरत थी, यहीं से हमारी बौद्धिक संपदाएं बाहर निकलेंगी जिसको आप पेटेंट कर सकेंगे। शोध परामर्श प्रकोष्ठ का भी आपने एक केंद्र बनाया, उसकी मैं आपको बधाई देना चाहता हूँ, ये भी अच्छा है। और मैं ये देख रहा था कि जिसके माध्यम से आप इंफोसिस और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस, IBM, टाटा स्टील, TCS जैसे संस्थाओं के साथ आप प्रायोजित शोध और परामर्श कर रहे हैं, इसकी मैं बधाई देना चाहता हूँ आपको। आपके संस्थान को मैंने बहुत निकटता से देखा है, मैं वहाँ नहीं आया हूँ लेकिन मैं वहाँ घुसा हुआ हूँ, आपके हर फैकल्टी में घुसा हुआ हूँ, मेरे को सब मालूम है। और मुझे भरोसा है कि आपकी फैकल्टी बहुत मेहनती है, आप यदि ठान लेंगे तो निश्चित बहुत बड़ा परिवर्तन आपका ये संस्थान कर सकता है। भारत सरकार आपके पीछे खड़ी है, अभी आपने जो चर्चा की है कि सरकार के, आप सरकार से जो मदद चाहेंगे जरूर सरकार उस मदद को देने को तैयार होगी। आपने 300 से भी अधिक रिसर्च प्रोजेक्ट, 550 परामर्शी परियोजनाओं के माध्यम से आप भूमिका निभा रहे हैं, अच्छी भूमिका निभा रहे हैं। आपने इंडस्ट्रीज, और अभी तक गैप था इंडस्ट्रीज और मेरे संस्थानों के बीच गैप था, इंडस्ट्रीज को क्या चाहिए और मैं क्या पढ़ा रहा हूँ इसमें गैप था। इस समय हमने इंडस्ट्रीज और संस्थानों के गैप को भरने की कोशिश की, जो जो इंडस्ट्रीज है उसको क्या चाहिए वही पाठ्यक्रम बनाएंगे। हमारा जो ये छात्र 50% यदि उन उद्योगों में काम करेगा वो उद्योग भी बढ़ेंगे, इसका विजन भी बाहर आएगा प्रैक्टिकल रूप में, और इस रूप में ये उस इंडस्ट्रीज को उस स्तर पर खड़ा कर सकेगा। मैं अभी जो अभी युक्ति पोर्टल हमने बनाया था और उसके बाद युक्ति 2 जिसमें हजारों लाखों छात्रों के आइडियाज, एक बड़ा प्लेटफॉर्म हमने युक्ति 2 का बनाया है। जब मेरे देश का कोई भी व्यक्ति, गांव का व्यक्ति उस आइडियाज को लेकर के मेरे छात्र को लेकर जा सकता है। हमारे देश में लगभग 6 करोड़ लघु उद्योग हैं, यदि ये 6 करोड़ लघु उद्योगों में मेरा ये छात्र ठान ले कि सारे वो लघु उद्योग को मैं नीचे से ऊपर उठाऊंगा और एक लघु उद्योग के अंदर भी मेरे एक छात्र घुस जाएगा, 5 करोड़ नहीं तो 4 करोड़ ही सही, 4 करोड़ नहीं तो 3 करोड़ ही सही। जिस दिन ये 3 करोड़ ये लघु उद्योगों के अंदर मेरे इन संस्थानों से निकलने वाला छात्र घुस जाएगा और देखेगा कि मैं कुछ परिवर्तन करके लाऊंगा, और वो छात्र अपनी मेहनत से 4 लोगों को भी रोजगार देगा, तो 5 को 20 करोड़ लोगों को उस दिन रोजगार हासिल होता है। इस पैमाने पर हमको चलना पड़ेगा, इस टारगेट को अपने पास रखना पड़ेगा, और इसलिए मुझे भरोसा है कि पूरा देश में परिवर्तन हो रहा है। ये जो 21वीं सदी का जो भारत है, जो स्वर्णिम भारत, जो मेरे देश के प्रधानमंत्री जिसको कहते हैं स्वर्णिम भारत, उस स्वर्णिम भारत की ओर तेजी से आशान्वित होकर के मेरा नौजवान भी जा रहा है, भाग रहा है। और वैसे भी हिंदुस्तान आगे 25 सालों तक ये यंग इंडिया रहने वाला है, ये यंग इंडिया रहने वाला 25 साल तक पूरी दुनिया में यही भागने वाला है। आपका आज का जो युवा है उसको हम किस तरीके से आगे बढ़ा सकते हैं, मुझे भरोसा है कि आप इस दिशा में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। सेंटर ऑफ एक्सीलेंस फॉर ग्रीन एनर्जी एंड सेंसर सिस्टम के बारे में आपने बहुत अच्छा, आप सेंसर के क्षेत्र में रिसर्च और श्रम बल को अपनी अपनी तरह का जो खास शैक्षणिक केंद्र आपने बनाया है, ये भी बहुत अच्छी बात है। ये इस दिशा में आप आगे बढ़ रहे हैं, आगे आगे चला रहे हैं, और स्किल डेवलपमेंट के क्षेत्र में आप जो नित नए काम कर रहे हैं, ये बच्चों के बीच कहना पड़ेगा कि नौकरी के लेनी, नौकरी की तलाश करने की बजाय नौकरी देने वाला बनना। जिस दिन ये आत्मभरोसा हम उसमें डालेंगे उस दिन आत्मनिर्भर भारत खड़ा हो जाएगा, निश्चित रूप में खड़ा हो जाएगा। और इसलिए जो आप विभिन्न कामों को कर रहे हैं, मैं देख रहा था बहुत
सारे स्टार्टअप आपने जो है कई कंपनियों से संबंध किया है, कई 20 इंक्यूबेट्स जुड़े हैं आपसे, तो बहुत सारे मैं देख रहा था, टैगोर सेंटर फॉर ग्रीन टेक्नोलॉजी बिजनेस, ये कई प्रकार के आपने सेंटर किए हैं, इनको ताकत देने की जरूरत है, इनको विजन दे करके और आगे बढ़ाने की जरूरत है। आपने आधारशिला खड़ी कर रखी है, अच्छी आधारशिला खड़ी कर रखी है, इसमें कोई दो राय नहीं, और अच्छा है। मैं सोचता हूँ एक बार इसको एक मिशन मोड में आप आगे बढ़ाएंगे तो निश्चित ये बढ़ेगा ही बढ़ेगा। बहुभाषी और बहुविषयक और बहुआयामी सोच के साथ हमको नया पाठ्यक्रम सृजित हम कर भी रहे हैं और करना भी पड़ेगा, इसकी आज आवश्यकता है। और सामाजिक सहभागिता के रूप में भी आपका संस्थान जो शिक्षित भारत, स्वस्थ भारत, स्वच्छ भारत, स्वावलंबी भारत, संपन्न भारत के एक व्यापक सोच के साथ कुछ काम कर रहे हैं, और मेरे को बताया गया कि इस अभियान के लिए प्रोफेसर अनिवार्य गुप्ता जी समन्वय के रूप में काम कर रहे हैं। जब मैं अगली बार समीक्षा करूंगा तो मैं इन अभियानों की जरूर समीक्षा करूंगा। वैसे डॉक्टर डायरेक्टर साहब ने भी चर्चा की है कि हम तमाम भी अभियान मंत्रालय ने लिए हैं, उन अभियानों का बड़ा हिस्सा बने हैं, और पीछे के समय में मैंने इसकी लगातार सभी संस्थानों की समीक्षा भी की है, और मुझे भरोसा है कि आपका संस्थान जीवंतता से इन कामों को आगे बढ़ाएगा। नई शिक्षा नीति बहुत खूबसूरत है, पूरे देश के अंदर एक उत्सव और उल्लास का माहौल है। मैं जरूर चाहूंगा कि आप हर विभाग में एक एक गोष्ठी करें। अब नई शिक्षा नीति को कैसे करके मेरा संस्थान सबसे पहले उसको क्रियान्वयन की दिशा में आगे आ सकता है, चर्चा हो क्रियान्वयन की दिशा क्या हो, कैसे करके हम आगे आ सकते हैं। लेकिन मैं आपको कहूंगा कि ये शिक्षा नीति पूरी दुनिया में जहां देश के अंदर एक उल्लास और उत्सव का वातावरण बना है, वहां दुनिया के तमाम देशों ने यह कहा है कि हमको भी भारत की NEP चाहिए, हम भी भारत की NEP के लिए, क्योंकि उसके लिए खुला मैदान है, जो छात्र चाहे जिस विषय को ले सकता है, वो छात्र किसी भी विषय के साथ किसी भी विषय को ले सकता है, कोई मजबूरी नहीं है अब उसकी। और जब चाहे वो यदि प्रस्तुतिवश छोड़ना भी चाहता है छोड़ रहा है तो भी वो जब चाहे छोड़ दे, तो ऐसा नहीं कि दो साल में वो छोड़ दिया उसने प्रस्तुतिवश तो वो खाली हो गया, दो साल में कुंठा तो घर चला गया वापस चला गया, नहीं, यदि एक साल में छोड़ रहा है तो उसको सर्टिफिकेट मिल जाएगा, दो साल में छोड़ रहा है तो डिप्लोमा मिल जाएगा, तीन साल में छोड़ता है तो उसको डिग्री मिलेगी, लेकिन नहीं, दो साल में लौट के उसको लगता है नहीं मैं अपने करियर को ठीक बना सकता हूँ, अपने भविष्य को और संवारना है मुझको, तो वहीं जहाँ से वो छोड़ करके गया था वो वहीं से शुरू कर सकता है। ऐसा क्रेडिट बैंक हम तैयार कर रहे हैं, जब उसके वो हिस्से में वो क्रेडिट रहेगा कि जहाँ पर उसने छोड़ा है वो लौट करके उसको आगे बढ़ा सकता है। और इसलिए शोध और अनुसंधान के क्षेत्र में भी बहुत तेजी से हम आगे बढ़े हैं। हमने ये भी कहा है कि जो स्कूली शिक्षा में वो अपनी मातृभाषा में सीखे, और भाषा की कोई किसी भी प्रदेश पर कोई भाषा थोपी नहीं जाएगी, लेकिन हाँ अपनी मातृभाषा को, तमिल है, तेलुगु है, मलयालम है, कन्नड़ है, गुजराती है, मराठी है, बंगाली है, उड़िया है, उर्दू है, संस्कृत है, हिंदी है, असमिया, ये भारत की जो 22 भारतीय भाषाएं हैं जो हमारे संविधान ने हमको दी हैं, इनमें खूबसूरती है, इनमें ज्ञान है, विज्ञान है, अनुसंधान है, परंपराएं हैं, इनको कैसे छोड़ सकते हैं हम, इनको भी सशक्त करना है। कोई भी देश अपनी भाषा पर ही आगे बढ़ाए, जो लोग तर्क देते हैं भाषा का, मैं उनसे हमेशा अनुरोध करता हूं कि भाषा माध्यम हो सकता है, भाषा ज्ञान नहीं हो सकता है। यदि ज्ञान है तो वो केवल हमारे यहाँ है उस भाषा का ज्ञान, नहीं तो दुनिया के देशों ने तो अपनी ही भाषा में बढ़ाया आगे बढ़े। ये जापान अपनी मातृभाषा में शिक्षा देता है, क्या किसी से पीछे है? ये जर्मनी अपनी मातृभाषा में नीचे से ऊपर तक टोटली शिक्षा देता है, क्या वो पीछे? ये फ्रांस अपनी मातृभाषा में शिक्षा देता है, वो किसी से पीछे? या हमारे बाद स्वाधीन होने वाला इसराइल, जिसकी भाषा टोटली खत्म हो गई थी, वो सुराख में मिल गया था, वो इसराइल आज क्या हमसे तकनीकी के क्षेत्र में, विज्ञान और ज्ञान के क्षेत्र में कहीं पीछे? तो इसलिए ये बात करने वाले लोगों को समझना चाहिए, और इसलिए ये जो नई शिक्षा नीति है, पूरा मैदान खाली है, कहीं भी जाओ कोई भी भाषा करो, सब भाषाएं मेरे देश में इससे ज्यादा सशक्त भाषा है, किसी भी भाषा में करो बढ़ो, लेकिन बढ़ने की जरूरत है, ये इच्छा शक्ति की जरूरत है। मुझे भरोसा है कि आप इसको करेंगे, इसलिए ये
जो ग्लोबल माइंडसेट के साथ हमारी जो इंडियन जो ये इंडियन भी हो गई, इंटरनेशनल भी हो, इम्पैक्टफुल भी होगी, इंटरैक्टिव भी होगी, इंक्लूसिव भी ये नई शिक्षा नीति है। और इसका जो आधारशिला है वो जहाँ इक्विटी है, क्वालिटी है और एक्सेस, इस तीनों के आधारशिला पर ये नई शिक्षा नीति खड़ी होकर के आगे बढ़ना चाहती है। मुझे भरोसा है कि हमारे संस्थान बहुत तेजी से ये जो टैलेंट को पहचानेगी भी, टैलेंट को विकसित भी करेगी और टैलेंट का विस्तार भी करेगी। ये केवल इतना ही नहीं, उसको प्रभावी तरीके से आगे बढ़ाएगी, इसकी जरूरत है। यही नई शिक्षा नीति में हम लेकर के आ रहे हैं। और इसलिए जो मैंने कहा कि नेशनल रिसर्च फाउंडेशन है और जहां दूसरा जो नेशनल एजुकेशन टेक्नोलॉजी फोरम है, इन दोनों के गठन से निश्चित रूप में हम जो इस क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में, तकनीकी के क्षेत्र में हम रिफॉर्म भी करेंगे, ट्रांसफॉर्म भी करेंगे और हम परफॉर्म भी करेंगे, बहुत ताकत के साथ करेंगे। और इसलिए ये जो नई शिक्षा नीति है बहुत अच्छे तरीके से ये आगे आई है, तमाम विकल्पों को लेकर के आई है, तमाम सुधारों को लेकर आई है। मुझे खुशी है कि आज मेरा ये संस्थान जो बहुत पुराना है, जिससे देश को बहुत आशाएं हैं, और मैं देख रहा था कि अभी आपके यहाँ जो पूर्व छात्र हैं डॉक्टर फजलुर खान, बहुत जिनका पूरी दुनिया में नाम रहा है, सर राजेंद्र मुखर्जी हो गए, डॉक्टर काजल गुप्ता जो जो नासा में रही है, प्रोफेसर अमिताभ घोष हो गए, इंद्रनील मन्ना हो गए, पद्मश्री चैतन्य, बहुत सारे, बहुत मैं देख रहा हूँ कि आपकी, मैंने एक सूची निकाली थी कहाँ कहाँ गया है यहाँ का छात्र, आपके छात्र बहुत पूरी देश दुनिया में फैले हुए हैं। इन छात्रों को भी एकत्रित करके टास्क फोर्स बनाने की जरूरत है, जब उनको भी गौरव होगा कि वो अपने संस्थान में आ सकेंगे और उनका क्या योगदान हो सकता है, उनको खुशी होगी कि मेरे छात्रों के साथ मेरे वो आए लौटे और फिर वो इन सब चीजों को बांटें। मैं एक बार फिर बीओजी के चेयरमैन साहब हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनको भी, उनके सभी सदस्यों को भी, अपने डायरेक्टर को भी, जो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और जिनका नाम ही पार्थ सारथी भी और चक्रवर्ती भी है। तो जब चक्रवर्ती वहां पर बैठे हों तो मुझे लगता है किसी शंका की जरूरत नहीं, सब निशंक बन जाना चाहिए। तो मुझे भरोसा है कि आपका संस्थान आगे बढ़ेगा और जो ये नई अवस्थापना का आपने आज शिलान्यास किया है, इसकी खुशी और जो इसका वातावरण बनेगा वो आपके संस्थान को और हाइट देगा, ऊंचाई देगा और आपके संस्था पर मेरा देश गौरव कर सकेगा। एक बार फिर मैं आपको शुभकामना देता हूं, धन्यवाद। असंख्य धन्यवाद माननीय मंत्री जी, आपके संबोधन से तो हम मुग्ध हो गए, हम आपके बातों से बहुत प्रेरित भी हुए और संपूर्ण रूप से आत्मनिर्भर भारत के गठन की ओर सशक्त कदमों के साथ हम अग्रसर हो सकेंगे। अब प्रोफेसर कल्याण कुमार फॉर डीन प्लानिंग एंड डेवलपमेंट आईआईएसटी शिवपुर द्वारा धन्यवाद प्रस्ताव। थैंक यू। ऑनरेबल शिक्षा मंत्री श्री रमेश पोखरियाल निशंक जी, रेस्पेक्टेड प्रोफेसर आशुतोष शर्मा सेक्रेटरी डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, डॉक्टर वासुदेव के आत्रे चेयरपर्सन बोर्ड ऑफ गवर्नर्स आईआईएसटी शिवपुर, श्री ज्ञानेश चौधरी मैनेजिंग डायरेक्टर विक्रम सोलर लिमिटेड, प्रोफेसर पार्थ सारथी चक्रवर्ती डायरेक्टर आईआईएसटी शिवपुर, डिस्टिंग्विश गेस्ट्स, ऑल मेंबर्स ऑफ आईआईएसटी शिवपुर, द गेस्ट फ्रॉम प्रेस एंड मीडिया एंड डियर स्टूडेंट्स, टुडे 27th October 2020 is a very special day in the history of our 164 years old premier institution आईआईएसटी शिवपुर। Honorable Minister of Education, Government of India, Sri Ramesh Pokhriyal Nishank ji has today inaugurated a state-of-the-art research facility, DST-IIST Solar PV Hub, established at IIST campus as an outcome of joint endeavor by the Department of Science and Technology, Government of India and IIST Shippur. This solar hub will be the center of cutting-edge research and development in the field of solar energy and will develop highly skilled and knowledgeable manpower to transform fossil fuel energy to solar energy in keeping with the national solar mission. We express sincere gratitude and thanks to Sri Ramesh Pokhriyal Nishank ji for inaugurating this research hub
and the website and delivering such a wonderful motivational speech. His guidance, directives, continuous support and assurance will help us in further growth of this DST-IIST Solar PV Hub. We earnestly expect his guidance and continuous support in the overall development of IIST Shibpur and in the two forthcoming projects of our institute. This hub is a pioneering example of joint cooperation between Ministry of Education and Ministry of Science and Technology with an objective of promoting solar energy in India, as repeatedly mentioned by our Honorable Minister. We are thankful to Professor Ashutosh Sharma, Secretary DST, and who himself is an internationally reputed scientist, for the tremendous support DST has already provided to IIST for establishing this state-of-the-art facility in the field of solar energy and his assurance to continue the DST support in the future. We extend our sincere thanks to Dr. Basudev K. Atre, Honorable Chairman of the Board of Governors IIST Shibpur, for his guidance, advice and continuous support towards the development of our institute. He is our mentor and the main guiding force. We are thankful to our Honorable Director, Professor Partha Sarathy Chakraborty, for taking all the steps and measures, doing all the hard work and guiding us for the overall development of our institute. We extend our sincere thanks to Sri Ganesh Chaudhary, Managing Director of Vikram Solar Private Limited, for the dynamic cooperation between the Solar PV Hub and the solar manufacturing industry. We also extend our sincere thanks to all the directors of IITs, NITs and other premier institutions and our eminent guests for accepting our invitations and attending this program. Also, we would like to thank Professor Hirunma Shaha, Project Coordinator of DST-IIST Solar PV Hub, for helping us organizing this program and for his brief but focused audiovisual introduction of the DST-IIST Solar PV Hub. We'd like to thank Professor Aparna Degos for efficiently anchoring this innovation program. We extend our thanks to Professor Arindam Vishas, Professor Indrajit Banerjee and Professor Kunikadas Bhattacharjo for their help towards organizing this program, and to Dr. Dipankana Bhattacharjo and Mrs. Sobhita Roy for the inaugural song. We thank all the members of the NIC team who coordinated this program with us and made this online possible. We also thank Mrs. Cygnus for making this website and the videos for this program. We extend our thanks to the IIST team for organizing this event so efficiently within a very short time. We thank the press and media for attending this program and giving it a wider publicity. We are thankful to all our deans, associate deans, heads of the department, school, centers, registrar, officers, staff members, and students for helping us and attending this program. With this, I thank all and thank you very much. Thank you. Thank you, Professor Paul. Rashtra Gaan se Anushthan ki samapti ki jayegi.